सो व्हाट्सअप गाइज, गुड मॉर्निंग। आज का ब्लॉग शुरू हो रहा है रिसर्च सेल से। और आज हम थोड़ा जल्दी आ गए थे, मतलब 9 बजे से हम लोग यहीं पे बैठे हुए हैं, अभी तक हॉस्पिटल नहीं गए। और आज इम्पोर्टेंट काम भी करवाना था हमको, जो था हमारा साइन, जो बहुत टाइम से नहीं हो पा रहे थे। सोचा है कि आज उसको कंप्लीट करवा देंगे। रोज़ क्या होता है कि शाम में सर आते हैं और शाम में हमारी क्लास होती है या फिर हम चले जाते हैं, ये दो चीज़ होती हैं। शाम में एक बार हम गए भी थे बट सर नहीं थे, और अभी शायद कुछ कैंसर का भी था तो शायद सर उसमें बिजी थे। तो हमने उनका एक दो फोटोज़ वगैरह देखी तो वो वहाँ पर थे। तो उस चक्कर में जो हमारा साइन था वो काम पेंडिंग में जा रहा था। तो अभी हम लोग बना रहे हैं एक फ्री स्लिप इसलिए कि जितने भी टेस्ट्स वगैरह हैं, जो भी हम पेशेंट इनरोल करेंगे उसके हम टेस्ट फ्री करवा सकें, जिससे कि पेशेंट को बार बार जब वो आए तो वो अपना कन्वीनियंस चार्ज भी दे, उसके बाद टेस्ट चार्ज भी दे, तो पेशेंट नहीं आएगा, पेशेंट के विड्रॉल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। क्योंकि ये हमारी नीड है, ना कि उनकी नीड है। हमको टेस्ट करना है, ठीक है, और वो हमारे सब्जेक्ट्स होंगे तो हम उनको बुलाएंगे, वो लोग अपना चार्ज लगा कर आएंगे, फिर यहाँ पर टेस्ट करने का भी चार्ज दे, तो हम उनका जो टेस्ट करने का चार्ज होगा वो फ्री करवा देते हैं। तो उसके लिए एक फ्री स्लिप बनवाई है मैंने, जिसमें जो हमारे प्रोजेक्ट से रिलेटेड जितने भी टेस्ट होंगे उनके हर विजिट पे उनका एक टेस्ट होगा, तो वो सारे टेस्ट हम फ्री करवा देंगे, जिससे कि उन पेशेंट्स को कोई दिक्कत ना हो आने में, और वो खुशी खुशी आ भी जाएंगे, खुशी खुशी टेस्ट भी हो जाए और खुशी खुशी हमारा काम भी हो जाए, सब काम खुशी खुशी हो जाए। तो अभी उसका फॉर्मेट रेडी कर दिया है, इसमें सर और जो हमारे चेयरमैन चांसलर सर के साइन हो जाएंगे। तो उसके बाद हम जितने भी हमने पेशेंट्स के, क्योंकि 200, 300, 400 पेशेंट्स का जो टेस्ट होगा वो फ्री हो जाएगा। तो उसके बाद हम उनका काम, फिर हम क्या करेंगे, पेशेंट्स को ढूंढेंगे। अभी हम अगर पेशेंट ढूंढ भी तो हमारे पास टेस्ट करवाने के लिए फ्री स्लिप नहीं है, बात ये भी तो है ना। तो फिर हम पेशेंट को इनरोल करेंगे, उसका फ्री टेस्ट करवाएंगे और बोलेंगे कि आपको इतने दिन के बाद फिर से आना है, तब हमारी स्टडी शुरू होगी, ठीक है ना। तो और अभी हम कर रहे हैं, राइट नाउ वी आर डूइंग, क्योंकि हमने बताया था कि रिव्यू आर्टिकल लिख रहे हैं हम, क्योंकि हमने इतने सारे लिटरेचर रिव्यू पढ़ा था, तो अभी हम लिख रहे हैं एक रिव्यू आर्टिकल। सो गाइज, WHO ने एक 4 कफ सिरप्स हैं जिनके ऊपर रिस्क रिपोर्ट करा है, अलर्ट जारी किया है। यस, क्योंकि उसमें कुछ ऐसे कंटेंट हैं जो कि बच्चों के लिए बिल्कुल भी सुटेबल नहीं है और वो उनकी किडनी को डैमेज कर रहे हैं। और 66 किड्स की डेथ हो चुकी है गैम्बिया में। तो 4 कफ सिरप्स हैं जिनका मैं नाम अभी यहाँ पे साइड में लगा दूंगी, या फिर नीलेश अपनी स्टोरी पे पोस्ट कर देगा इंस्टाग्राम पे, आप वहाँ पे देख सकते हैं, जाके देख सकते हैं। तो और दूसरी चीज कि हम जो भी हम वो कफ सिरप के नाम डालेंगे, अगर आपके घर में वो कफ सिरप्स हैं तो 5 साल से कम के बच्चों को बिल्कुल भी नहीं देने हैं। एग्जैक्टली। तो जो वो कफ सिरप्स हैं उनमें जो है कंटेंट्स हैं वो है एक डाईइथाइल ग्लाइकोल और इथाइल ग्लाइकोल। हाँ, ये दोनों चाइल्ड के लिए फेटल है और बहुत ही हार्मफुल हैं। हाँ, तो आप अपने कफ सिरप में जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं उसमें देखें कि डाईइथाइल ग्लाइकोल और इथाइल ग्लाइकोल अगर है तो वो 5 साल से, मैं रिपीट कर रहा हूँ, 5 साल से कम के बच्चों को वो नहीं देना है, रोक देना है, ठीक है। ये बहुत ज्यादा ही हार्मफुल है, तो प्लीज। सो अभी हमें पता चला है कि सर हमारे बैठे हुए हैं। मेरे को लगा कि फाइल लेके आया नहीं फिर से मैं, बट प्रज्ञा के हाथ में फाइल है। तो अभी हम जा रहे हैं सर के पास, होप सो कि आज हमारा काम थोड़ा सा आगे बढ़ जाए, क्योंकि 3-4 दिन से हमारा काम अटका हुआ था एकदम ही। और मैंने जो फ्री स्लिप है उसका भी फॉर्मेट ले लिया है प्रज्ञा के टैब में, सर को दिखा दूंगा, कंफर्मेशन करवा दूंगा, देन प्रिंट आउट निकालेंगे फिर, क्योंकि प्रिंट आउट निकाल लिया फिर वो उसमें कुछ चेंजेस करवाने पड़े तो खामखा पेज बर्बाद होता है ना प्रज्ञा। हम इको फ्रेंडली काम करना चाहते हैं। तो हमारा काम आज फाइनली हो गया, मतलब इतनी खुशी। उसके बाद हमको मतलब एक क्या कहते हैं, वार्निंग मैसेज भी मिल गया कि कल सुबह 8 बजे से लेकर रात को 12 बजे तक काम करना है और नींद भूल जाओ और यहीं बैठ के काम करना है तुम्हें ओपीडी में। सो हम फाइनली ओपीडी जाया करेंगे गाइस। इसकी भी एक अलग खुशी है। तो और क्या बोला सर ने, और हमको 2 डॉक्टर्स के अंडर असाइन किया गया है, उनके अंडर हमें काम करना है पूरा। उसके बाद रिसर्च तो हम कर ही रहे हैं सर के अंडर, और बाकी 2 डॉक्टर्स के अंडर हम वार्ड राउंड वगैरह और जितना भी वार्ड में चीज़ें सीखनी होती हैं वो सब सीखेंगे। इट्स गोना बी ग्रेट एक्सपीरियंस फॉर मी। काम करते रहते हैं यहाँ पर। तो अभी हम बाहर आ चुके हैं क्योंकि वहाँ पे कुछ मीटिंग होने वाली थी। क्योंकि एक छोटी सी दिक्कत है, दिक्कत ये है कि हमारे जो सीनियर्स थे जो शायद ज्वाइन करने वाले थे यहाँ पर, वो नहीं कर रहे हैं। तो पहले वो उनका कैबिन था,
बट अभी वो किसी का कैबिन नहीं है, अभी बस उसमें नाम का लिखा हुआ है रिसर्च एंड इनोवेशन सेल। बट वहाँ पे सिर्फ हम लोग ही बैठते हैं जाकर, अब काम वगैरह करते हैं। बट और भी बाकी लोग जो भी मीटिंग वगैरह होती है, गाइडेंस ऑफ अवर सर, तो उन्होंने बोल रखा है कि वहाँ पे काम कर लो, वहाँ पे प्रॉपर चीजें हैं। तो वही है कि अब प्रॉपर चीजें तो हैं बट वो ठिकाना प्रॉपर नहीं है। तो वहाँ पे बाकी भी कुछ ना कुछ होते रहता है। तो अभी हमें वहाँ से देश निकाला कर दिया है। अभी मतलब हम लोगों का एक इम्पोर्टेंट काम था जो हमें करना था, बट कि फ्री स्लिप में थोड़ा सा चेंजेस थे वो करने थे। मैं वो करने ही जा रहा था जस्ट उसी समय कि अब थोड़ा, पर इट्स ओके, हमारा ऑलमोस्ट बाकी का काम हो चुका था और जो बाकी एडिटिंग है वो हम बाद में लाइब्रेरी जाके कर लेंगे। हाँ वहाँ पे भी थोड़ा बहुत कर लेंगे हम लोग काम। अभी हम जा रहे हैं कॉलेज, साइन वाइन करना है वहाँ पे। सुबह नहीं गए थे तो अभी जाके प्रेजेंट लगा के आऊँगा अपनी। तो और फिर उसके बाद क्लास है आज क्लिनिकल रिसर्च की। जैसा कि हम सब जानते हैं आर्टिस्ट की कोई पहचान नहीं होती, और उसी पहचान को आगे बढ़ाते हुए प्रज्ञा पांडे यहाँ पे देखो क्या कर रही है। ये नहीं, प्रमोशन कर रही है 14+ सब्सक्राइब। देख लो गाइस, दिस इज फॉर यू, सब्सक्राइब करो अभी अभी अभी। अब अगली बार से गंदा रखा करूंगा मैं इसको ऐसे इसके लिए। सो अभी लंच टाइम है और आज खाना बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं था, तो हमने सोचा कि कुछ चीट करते हैं। सो अभी हम खा रहे हैं मैगी, जो पहली बार बहुत ज़्यादा डिलीशियस लग रही है। इसमें बहुत सारी डाली गई सब्जियाँ। सो मेरी एक आदत है कि मैं मैगी के साथ मिक्सचर खाता हूँ, उसके साथ मेरे को बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। तो अगर आप लोग भी ऐसा करते हो तो प्लीज़ कमेंट में बताना, जिससे कि मैं आपके साथ रिलेट कर पाऊँगा। सो गाइज वी आर गोइंग टू कॉलेज। हमने मैगी पूरी प्लेट चाट ली है। बहुत टेस्टी बनी थी भाई मैगी। मैं वीडियोस देखती रहती हूँ इंस्टाग्राम पे, स्क्रॉल करती रहती हूँ, तो मैं देखती रहती हूँ आखिर वो लोग मैगी ऐसे कैसे बनाते हैं जो इतनी टेस्टी होती है। कई लोग तो चॉकलेट मैगी तो नहीं क्या क्या बना देते हैं। तो आज मैंने भी वही ट्रिक अपनाया, और इसकी रेसिपी मत पूछना गाइस प्लीज। हम कॉलेज लेने जा रहे हैं और कॉलेज जा रहे हैं कॉलेज लेने जा रहे हैं, बहुत क्लास लेने जा रहे हैं कॉलेज, और 2 क्लास है आज। तो देखते हैं क्या क्या सीखते हैं आज हम नया क्लिनिकल रिसर्च में। यस। सो नवरात्रि था तो उस टाइम बहुत मजा आता था, मतलब थोड़ी भूख लगती थी, क्रेविंग होता था खाने का, बट पेट थोड़ा हल्का हल्का रहता था, मतलब बॉडी थोड़ी लाइट लगती थी। बट अभी जैसे ही खाना पीना जाता है वापस से वही सिस्टम हो जाता है। तो हमने डिसाइड करा है कि हम क्यों ना, जिम है तो जिम का लुत्फ, जिम है तो पैसे दिए हैं तो उसका लुत्फ उठाया जाए। यस, मैं तो फैन हो गई यार। क्या गाड़ी भगाई है उसने? वही 2 हॉर्न देते वैसी गाड़ी भगती है क्या? देखो धुआं कर दिया भाई, ये तो गाइस बहुत हट गया धुआं, क्योंकि प्रज्ञा ने इतना लेट रिस्पॉन्स किया, इसका रिफ्लेक्स बहुत कमजोर है। अभी तो जो मिट्टी हो रही थी लग रहा था कि फॉग आ चुका है। कुछ लोग होते जो बहुत ऐसे गाड़ी मत चलाएं आप जिंदगी में भी, आराम से गाड़ी चलाएं। इतनी जल्दी की क्या पड़ी है ऊपर जाने की। कल तो हमारे सामने एक स्कॉर्पियो बोलेरो जा रही थी और उसने क्या ड्रिफ्ट मारा, मतलब ऐसे से ऐसे गया वो, और पूरा उसका एक पहिया ऐसे उड़ गया सच में। अभी चलते हैं क्लास लेके आते हैं गाइस, बताते हैं। सो अभी क्लास हो चुकी है हमारी और हम जा रहे हैं वापस। सबसे ज्यादा कम मिश्रा नहीं किया है आज। बाल भी सही नहीं है, पूरा नहा धोकर आया था। सब बोल रहे कि 5 साल हो गए तेरे को रिट्रॉन्ग करना नहीं आया। क्या प्रोजेक्टर ऑन कभी करा होगा जब तो ऑफ करा है प्रोजेक्टर हमने। सो गाइज हमने क्लास ले लिया है और हमारी 2 क्लास थी, बट सर को कुछ काम था तो सर ने अभी सेकेंड हाफ वाली क्लास 3 to 4 वाली हमारी फ्री कर दी है। और क्लास में बहुत मजा आया। सर मतलब थोड़ा हंसी मजाक करते रहते तो थोड़ा नींद नहीं आता, बोरिंग नहीं लगता क्लास। ऐसा हमको लगता है कि लंच के बाद नींद आएगी, बट इट्स डिपेंड ऑन टीचर कि वो कैसे पढ़ाते हैं। तो सर तो मतलब बहुत, सौरभ सर काफी अच्छे से पढ़ाते हैं और बढ़िया मतलब हंसी मजाक करते रहते हैं, तो नींद का तो नो चारा। तो हमने आज पढ़ा, सबसे पहले तो हम पढ़ रहे थे क्लिनिकल ट्रायल्स में फेज 1, उसके बाद हमने पढ़ा टॉक्सिसिटी, टॉक्सिसिटी कैसे होती है, लीथल डोज, एस्टिमेट डोज, ये सब क्या होता है। और सर ने हमको बोला भी, वो जो अभी 4 जो कोल्ड एंड कफ की जो सिरप आई है स्टार्टिंग में बताया था आज उनके बारे में, तो सर ने बोला हमको वही कि वो बताना, तो हमने बोला कि सर ऑलरेडी डन इट, हम बता चुके हैं ऑलरेडी। तो जो फादर ऑफ टॉक्सिकोलॉजी थे, मैं नाम तो भूल गया, उन्होंने बोला था कि हर एक चीज जो है वो टॉक्सिक है। हर एक चीज टॉक्सिक इसलिए क्योंकि अगर हम हर एक चीज को एक लिमिट से ज्यादा लेंगे तो वो टॉक्सिक है।
और उन्होंने सही भी बोला था ये चीज कि एवरीथिंग इज पॉइजन। ये पॉइजन या टॉक्सिक कह सकता हूँ मैं। एवरी केमिकल एवरीथिंग कुछ भी खाना वगैरह खाओगे तो पॉइजन ही है ना। जब सर ने एग्जाम दिया था पूरी का, मशरूम पॉइजनिंग। हाँ मशरूम पॉइजनिंग। दिलेश ने इतना झूठ बोला, सर ने बोला कि मैक्सिमम लिमिट कैपेसिटी किसकी कितनी है पूड़ियाँ खाने की, तो कहते हैं 5 से 6 है, 7 से 8 होता था। जो भी था 2 पूड़ी बढ़ा दी। और मैंने ही बनाया था उस दिन, जिस दिन वो नवरात्र खत्म हुआ था। तो उस दिन मैंने कम कितनी से खाई थी? कम मैंने 20-25 पूड़ियाँ तली होंगी, तो कैपेसिटी इसकी उतनी है। दिलेश बहुत एक्साइटेड हो जाता है जब भी कोई नया काम देता है इसको, तो ये आई फील वेरी ग्रेट एंड Grateful. आई फील वेरी ग्रेट फॉर देम एंड ग्रेटफुल फॉर मी। और कोई भी इससे कभी बोलता नहीं कि फोन मांगता है या फिर कुछ भी यूट्यूब और इंस्टा पे, तो इसको लगता है कि लोग इससे पूछ रहे हैं। अपनी आईडी डालो और अपना चैनल डालो। हो जाता है कभी कभी मिसअंडरस्टैंडिंग, बट ऐसा नहीं होता है। बट नीलेश को लगता है कि अब ये बहुत बड़ा यूट्यूबर हो गया है, तो इसी के लिए मांग रहे होंगे, बट ऐसा नहीं है, वो किसी और काम के लिए बोल रहे होते हैं। कोई नहीं, हो जाता है कभी कभी। तो सब्सक्राइब नहीं करेंगे लोग तो यही होगा तुम्हारे साथ। तो कल का दिन बहुत बड़ा होने वाला है। कल बहुत सारे काम है हमें, और कल से एंडो में भी जाएंगे। कल से प्रॉपर वार्ड राउंड वगैरह, मतलब अब तो बता दिया गया है, डॉक्टर को स्पेशली बोला गया है कि ये दोनों बच्चे जो आएंगे, बच्चों के साथ आपको वार्ड राउंड लेना है सुबह के 8 से लेके रात के 12 बजे तक। तो लेट्स गोना बी वेरी ग्रेट थिंग्स। देखते हैं कल क्या होता है। तब तक के लिए आप प्लीज चैनल पे बने रहें। हमारी बातें पसंद आती है तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, और सब्सक्राइब जो करें। कुछ भी होगा हम आपको रोज दिन शेयर करेंगे कि आज हमने ये किया, आज हमने देखो वो एक करा। बात तो श्योर है, हमारे साथ रह के आज डॉक्टर तो बन ही जाओगे गाइस। और बाकी आधे जो बच्चे हैं वो फैमिली कर लो तो बाकी और भी बन जाओगे। तो दैट्स इट फॉर टुडे गाइस। बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें, आसपास सफाई रखें। थैंक यू गाइस।